मनुष्य स्वयं द्वारा किए गए दुष्कर्म के द्वारा अपने को मलिन यानी अपवित्र करता है और स्वयं द्वारा किए गए सत्कर्म द्वारा अपने को पवित्र रखता है। अपने को पवित्र या अपवित्र रखना दोनों ही स्वयं पर निर्भर है। कोई दूसरा मनुष्य दूसरे को पवित्र या अपवित्र नहीं कर सकता। तो दोस्तों, इसी प्रकार की एक बौद्ध कहानी है। तो हम उस बौद्ध कहानी में जानेंगे कि हमारा कर्म हमारी छाया की तरह सदैव हमारे साथ कैसे चलता है। तो दोस्तों, बिना किसी देरी के हम अपनी कहानी को शुरू करते हैं। कहानी को अंत तक जरूर सुनें। एक दिन एक उपासक ने उपवास व्रत रखा और सारी रात जेतवन विहार में धर्म का श्रवण करता रहा। सुबह धूप निकलने पर वह निकट के एक तालाब में अपना हाथ मुंह धो रहा था। उसी समय कुछ चोर चोरी का सामान लिए उधर से गुजरे और गृहस्वामी द्वारा पकड़े जाने के भय से सामान तालाब के किनारे फेंक कर भाग गए। गृहस्वामी उन चोरों के पीछे दौड़ता दौड़ता उस तालाब तक पहुंचा और वहां पर चूलकाल के पास ही चोरी का सामान पड़ा देखकर निष्कर्ष निकाला कि चूलकाल ने ही चोरी की है। अतः गृहस्वामी अपने साथियों के साथ चूलकाल को भला बुरा कहने लगा और पीटने लगा। भाग्यवश उसी समय गांव की कुछ दासियां वहां पानी भरने आई और यह दृश्य देखा। उन्होंने गृहस्वामी को बताया कि चूलकाल ने संपूर्ण रात्रि धर्म श्रवण किया है और उसने चोरी नहीं की थी। तब गृहस्वामी और उसके सेवकों ने उसे छोड़ दिया। मुक्त होकर चूलकाल बिहार पहुंचा और उसने बुद्ध को सारी घटना सुनाई। बुद्ध ने उसे समझाया, तुम इसलिए नहीं बच गए क्योंकि उन पनिहारियों ने तुम्हें बचा लिया, बल्कि तुम इसलिए बच गए क्योंकि तुमने चोरी नहीं की थी। मनुष्य का कर्म ही उसकी रक्षा करता है और उसका कर्म ही उसे दंड दिलाता है। बुरे कर्म कर लोग पाप का सृजन करते हैं, नरक जाते हैं और कष्ट पाते हैं। इसके विपरीत सत्कर्म कर लोग पुण्य का सृजन करते हैं और निर्वाण तक जाते हैं। महाकाल भी प्रातःकाल तालाब के किनारे रात्रि पर्यंत धर्म श्रवण कर मुंह हाथ धो रहा था। जब चोर सामान फेंक कर भाग गए, गृहस्वामी एवं उसके दासों ने उसे पीट पीट कर मार दिया, जबकि चूलकाल की जान बच गई। महाकाल को मृत्यु का वर्ण करना पड़ा क्योंकि उसने पूर्व जन्म में राज सेवक के रूप में उसने एक पराई स्त्री पर नजर लगाई थी और उसे प्राप्त करने के लिए उसके निर्दोष पति को मार दिया था। हमारे कर्म हमारी छाया की तरह सदैव हमारे साथ चलेंगे, हमारा साथ नहीं छोड़ेंगे।